बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ जहाँ कहीं भी होंगे खैर खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं आपको अपनी मुर्गियाँ दिखाऊंगी और इनकी खुराक डालने का तरीका दिखाऊंगी। तो आज देखें माशाल्लाह कितना अच्छा मौसम है, बादल बने हुए हैं। तो अब हम अपनी मुर्गियों को निकालेंगे और दाना पानी देंगे। सुबह के टाइम मुर्गियों को निकाल लेंगे। मुर्गियाँ जो हैं अंदर है और निकाल आई। तो ये माशाल्लाह अंडे देती है, मुर्गियाँ बड़ी हो गई हैं। इनको अब हम बाजरा डालेंगे। घर में मुर्गियाँ रखें और माशाल्लाह अंडे देती हैं। ये देखें इनको मैं बाजरा डाल रही हूँ सुबह सुबह। इनकी खुराक है बाजरा और ये अंडे भी देती हैं। फ़ायदा है घर में मुर्गियाँ रखें। जो सालन वगैरह बच जाता है वो इनको डाल दिया करें। रोटी होती है बच जाती है वो डाल दिया करें इनको। थोड़ा सा बाजरा, मुख्तलिफ़ चीज़ें, इनको हरा धनिया होता है, ये देखें ये पत्ते पड़े हैं, मैंने इनको ये भी डाल देती हूँ थोड़े से जो बच जाते हैं। तो इसी तरह घर में जो चीज़ें होती हैं वो डालने वाली वो डाल दिया करें। अब और मुर्गियाँ निकालेंगे इनमें से। ये वाली मुर्गियाँ जो है गोल्डन मिस्री मुर्गियाँ रोज़ के अंडे देती हैं और ये चूज़े नहीं देंगी, सिर्फ अंडे ही देती हैं और ये कुड़क नहीं होती। इनका फ़ायदा ये है कि अंडे देती रहती हैं और ये अंडे दे रही हैं। अब ये आ गई, ये बड़ी मुर्गी है, चूज़ा है इसका और ये मुर्गा है माशाल्लाह, बड़ा मुर्गा है, असील मुर्गा है माशाल्लाह। अच्छी नस्ल का मुर्गा भी है और मुर्गी भी अच्छी है, अच्छी नस्ल की है। 6-7 अंडे रखे थे, उनमें से एक अंडे में से एक चूज़ा ही निकला है, बाकी के ख़राब हो गए थे। और ये इसका चूज़ा है माशाल्लाह, बड़ा हो गया है, 1 माह का चूज़ा हो चुका है और ये भी खा पी रहा है। ये देखें चूज़ा भी साथ में खा रहा है। अब इनको ये पानी काल वाला था ये गिरा देंगे और ताज़ा पानी डालेंगे। ये छोटा चूज़ा है साथ में, ये भी खाना खा रहा है, बाजरा वगैरह खाता है, बड़ा हो रहा है आहिस्ता आहिस्ता। तो ये बाकी की मुर्गियाँ, कुछ मुर्गियों को काट के खा लिए, जब दिल करता है खा लेते हैं। घर की मुर्गियाँ फ़ायदेमंद होती हैं। और ये भी देखें माशाल्लाह। और सुबह सुबह इनको खुराक देते हैं, चाय की पत्ती हो, जो चीज़ इसमें डाल सकते हैं इनको रोज़ की, जो चीज़ बच जाती है वो डाल दिया करें इनको। इससे कोई नुकसान नहीं है घर में। ये घर में जो चीज़ें होती हैं खाने पीने की, जो ज़ाया करने से बेहतर है इनको डाल दिया करें। और ये फ़ायदा है, ये और ही ज़्यादा हो जाएंगे चूज़े आहिस्ता आहिस्ता। और ये मुर्गी माशाल्लाह कुछ दिनों में दोबारा से अंडे देने लग जाएगी, कुड़क हो जाएगी, फिर से चूज़े निकलेंगे इंशाल्लाह और ज़्यादा हो जाएंगे। और मुर्गियों का थोड़ा सा ख्याल करना पड़ता है। और माशाल्लाह मौसम ही बहुत ही अच्छा बना हुआ है, कल भी ऐसे था और बादल बने हुए हैं। तो इधर ही वीडियो का एंड करेंगे। कैसी लगी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन को प्रेस कर दिया करें। देखते रहें नेक्स्ट आने वाली वीडियो। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।